हेलो डियर फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू केरलास रसोई। आज का मेरा वीडियो है विंटर स्पेशल चुक कापी। ये हम लोग बनाते हैं। ये विंटर में कोल्ड कफ ये सब होते हैं, इसके लिए एक अच्छा रेमेडी है। इसके लिए मैं अभी 2 ग्लास कॉफ़ी बनाने का रेसिपी बता रहे। 2 ग्लास पानी दिया, इसी में तुलसी पत्ता इतना सा दिया मैं, लेकिन इससे थोड़ा ज़्यादा होने से भी कोई बात नहीं है, अच्छा ही होता है। लेकिन अच्छे से वॉश करके देना। इसके साथ थोड़ा सा स्टेम भी रहने दो, वो भी अच्छा लगता है। फिर साथ में इधर दिया काला मिर्ची का पाउडर आधा चम्मच और आधा चम्मच जीरे का पाउडर और आधा चम्मच ड्राई जिंजर पाउडर। ये मैं अदरक को सुखा के पहले रखा था, उसको पाउडर करके वो भी दिया। फिर इसके बाद अच्छे से मिक्स करके उबल आने दीजिए। अभी ऐसे ही उबल आ रहे, इसी टाइम स्टोव को सिम करके रख दीजिए 2 मिनट। इसी टाइम इसका भाप लेना भी बहुत अच्छा लगता है। इसका बहुत अच्छा स्मेल आ रहा है। अभी ये स्मेल लेने से ही जुकाम ठीक हो जाएगा। कोई इसी में हल्दी भी डाल देते हैं, कोई इसमें लौंग भी डाल देते, लेकिन मेरा रेसिपी ये है। आपको चाहिए तो हल्दी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और अच्छे से उबल आ गया। पूरा पकने के बाद ये गुड़ है, ये पाम जागरी बोलते हैं, उसी टाइप का गुड़ अभी विंटर में अवेलेबल है मार्केट में। उसी का आपका मीठा जितना चाहिए उतना आपको डाल सकते हैं। ये भी एक मेडिसिन गुड़ है, वो भी जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। फिर गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने दीजिए। ऐसे सिम करके, अभी ज़्यादा बॉईल नहीं करना, सिम करके ही रखना। सिम करके और 2 मिनट रखने से गुड़ भी अच्छे से मेल्ट हो जाएगा। अभी पत्ते भी पक गया, गुड़ भी मेल्ट हो गया। बस इतना ही चाहिए, हमारा विंटर कॉफ़ी रेडी हो गया। इसको हम थोड़ा सा ठंडा करके, मतलब ज़्यादा ठंडा अच्छा नहीं है, ये तो कफ के लिए रेमेडी है, इसलिए गर्म ही गर्म पीना है। मैं अभी 2 ग्लास में सर्व कर लिया। ऐसे गर्मा गर्म पी लीजिए, आपका खांसी जुकाम ये सब दूर हो जाएगा। ये केरला स्पेशल विंटर कॉफ़ी है, आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर आज का मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। और कोई मेरा चैनल में नया आया है तो ऐसे केरला रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर से मिलते हैं हम अगला न्यू रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग एंड सपोर्टिंग।